जय श्री राम दोस्तों, वीके इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। जैसा कि एक भाई ने कमेंट किया था कि इस पे आप 12 इंची चलाकर दिखाइए, तो ये मैंने आज कनेक्ट किया है। देखिए सिंगल चैनल पे 15 इंच का है ये। तो मैं इसको अभी इसमें बस लाइट दिया है और आप लोग देखिएगा और क्वालिटी का अंदाज़ा लगाइएगा। और मैंने जैसा कि बोला था, आप इस पे 15 इंच दो पर चैनल पे एक और दो चैनल है इसमें, तो दोनों पे दो आप चला सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं आपके सामने एक इसको कनेक्ट करके रखा है दूसरे फ़ोन से। मैं आपको सॉन्ग्स चला के दिखा देता हूँ, आप लोग को आइडिया लग जाएगा। मैं इसको यहाँ से प्ले करता हूँ, यहाँ से मैक्सिमम साउंड देखिए फुल है, और ये रहा बेस, और ये ट्रेवल सब कम है। मैं वॉल्यूम अप करता हूँ। अब बेस को पूरा फुल, ट्रेवल पूरा फुल। अब बोलिए। तो देखिए गाइस कितना अच्छा बज रहा है, कितना अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है, आप लोगों के सामने है। और कोई और किसी को अगर चाहिए कमेंट बताइए। और ये सब ऊपर नहीं है, स्पीकर है, तो जितना इसका स्पाइडर है उतना ही जंप कर रहा है। और मैं ज़्यादा अगर साउंड दे रहा हूँ तो ये पूरा जो डब्बा है वो हिल रहा है। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करिएगा आप लोगों को, और अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और लाइक करिएगा। थैंक यू सो मच।